सोनालिका DI 35 इंटरनेशनल भाई हो 2014 मॉडल 3,65,000 रुपये कीमत मांग रखी है भाई इसकी। नई छतरी है, साथ में नए टायर है, अगले वाले पिछले वाले दोनों। कंडीशन आप वीडियो में देखें। ट्रैक्टर कैसी है भाई, मेसी है 9000 प्लेंट्री प्लस फाइबर छतरी है, साथ में लाइट वगैरह म्यूजिक सिस्टम भी लगवा रखा है साथ में, ये देख लेना। ये मेसी है 9000 भाई, इसकी कीमत दिखाते हैं आपको। 17 मॉडल है, 4,65,000 रुपये कीमत मांग रखी ट्रैक्टर की भाई। न्यूलैंड 3630 है भाई, सुपर 19 मॉडल है, 6,65,000 रुपये कीमत है भाई। अगले वाले पिछले वाले टायर 90% है, नई छतरी साथ में है। ये न्यूलैंड NX प्लस 30-37, अगले वाले पिछले वाले 90% टायर हैं। 2009-10 मॉडल है भाई, वो 2,65,000 रुपये कीमत है। ये फार्म ट्रैक चैंपियन है भाई, वो 2010 मॉडल है, 3,10,000 रुपये कीमत है। अगले वाले टायर 90%, पिछले वाले बिल्कुल नए टायर हैं। पावर ट्रैक 439 प्लस 3,95,000 रुपये कीमत है, 2018 मॉडल है। 744 FE है, 2004 मॉडल है, 2,45,000 रुपये कीमत है। पिछले वाले टायर बिल्कुल नए, अगले वाले टायर 80% है, छतरी है साथ में। फोर्ड 3600 है, कीमत नहीं लिख रखी वैसे देख रहा। ट्रैक्टर की कंडीशन अच्छी है। फार्म ट्रैक चैंपियन है भाई, 2009 मॉडल, 2,85,000 रुपये कीमत है भाई ट्रैक्टर की। सोनालिका DI 35 है भाई, 2015 मॉडल है, 3,30,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। न्यूलैंड 3602 ऑलराउंडर 2017 मॉडल है, 5,50,000 रुपये कीमत है ट्रैक्टर की। कंडीशन आप वीडियो में देखें ट्रैक्टर की कैसी है। सोनालिका DI 60 इंटरनेशनल 2014 मॉडल है, 4,80,000 रुपये कीमत मांग रखी है ट्रैक्टर की। स्वराज 2004 मॉडल 1,55,000 रुपये कीमत। स्वराज 724 FE की भाई, स्वराज 855 FE है, 4 स्टार LED लाइट है, फ्यूल टैंक है भाई आगे बम्पर में ही। इसकी कीमत 2017 मॉडल 5,70,000 रुपये कीमत है। ये जॉन डीयर है 5037D 2018 मॉडल, 4,65,000 रुपये कीमत है। ये सभी ट्रैक्टर फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में खड़े हैं, हम लेना चाहे तो रविवार को लगती है, यहाँ आकर ले सकते हैं।